वेलकम बैक टू माय चैनल माय लाइफ माय चॉइस। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं हैवेल्स के हेयर ड्रायर के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स, जल्दी से जानते हैं कि इसकी गारंटी कितने साल की है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर 2 साल की गारंटी दी हुई है। एंड फ्रेंड्स, बात करें अगर हम प्रोटेक्शन की या सेफ्टी की, तो फ्रेंड्स ये हैवेल्स का प्रोडक्ट है, तो हम अच्छे से इसे सेफली आराम से यूज़ कर पाएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर बात करें इसके टेम्परेचर सेटिंग की, तो ये 3 टाइप्स का है, कूल, वार्म एंड हॉट एयर फ्लो। इसकी अच्छी बात ये है कि ये फोल्डेबल हैंडल है विद अ हैंगिंग लूप। एंड फ्रेंड्स, बात करें इसकी प्राइस की, तो इसकी प्राइस दी हुई है 1245 रुपीज़। चलिए फ्रेंड्स, अब जल्दी से इसे अनबॉक्स करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये फोल्डेबल हैं, तो देखिए आप इस तरीके से इसे फोल्ड करके रख सकते हैं और जब भी आपको यूज़ करना हो आप ऐसे इसे खोल सकते हैं। उसके बाद में आपको इसे इसके साथ में अटैच करना है ताकि आप सेक्शंस में आपके हेयर्स को अच्छे से ड्राई कर सकें। सो फ्रेंड्स, नाउ इट इज़ रेडी टू यूज़।